हेलो फ्रेंड्स, ये है बेंटो 1.6 पेट्रोल इंजन। तो आज इसकी टाइमिंग और हेड के बारे में, फिटिंग के बारे में जानेंगे। तो अभी मैं इसकी मिला रहा हूँ टाइमिंग। तो इसकी पिस्टन को सबसे पहले टॉप पे करेंगे और ये जो टाइट कर रहा हूँ मैं इसको टूल को इसको यहाँ पर फुल टाइट कर देंगे। इसका टूल ही होता है जो एक ही साइड लॉक होती है, लेकिन इसकी पिस्टन दूसरी साइड जो होती है वो अगर इसे घुमाएंगे तो घूमती है। सिर्फ एक ही साइड लॉक होगी इस टूल से। तो ये है टूल, यहाँ पर लगाते हैं। अब ये हो गया है, पिस्टन हो गया है टॉप पे। आप यहाँ से देख सकते हैं, अभी दिखाते। ये रहा। तो अब हम इसके टैपिट को करेंगे फिट, केम को फिट करेंगे। इसमें सबसे पहले फंसाएंगे इसका टूल। ये जो दो होल दिख रहे हैं छोटे छोटे, इसमें लगा के इसकी केम को फिट कर देते हैं। चैन गाइड लगा के, चैन गाइड ये है चैन गाइड। पहले इसकी दोनों चैन गाइड को लगा लेंगे हम। ये लग गई दोनों चैन गाइड। अब क्या है, इसकी टेंशनर को टाइट करेंगे। सब टेंशनर टाइट करेंगे। ये रहा टेंशनर, इसको लगाते हैं अभी टेंशनर को। टेंशनर में 30 mm के बोल्ट होते हैं, तो उसको टाइट कर देंगे पूरा। और उसमें पिन लगी रहने देंगे। पिन जो टेंशनर के साथ में आती है वो लगी हुई रहेगी। तो ये हो गया टेंशनर टाइट अपना। टेंशनर हो गया टाइट। अब इस पुली को खोलेंगे। इस पुली को पहले ही हम लूज कर लेते हैं। अब इसमें आसानी से बेल्ट चैन को लगा करके इस बोल्ट को कर देंगे। हल्का मिला ही देंगे इसको। हाँ, बस इसको हाथ से ऐसे मिला देंगे। इधर एक साइड से चैन टाइट होनी चाहिए। तो ये हो गया, मिला दिया है इसको। अब इसके चैन टेंशनर की पिन को खींचेंगे तो चैन अपने आप टाइट हो जाएगी। ये खींच लिया। अब ये हो गई चैन टाइट। अभी देखते हैं चैन टाइट हुई नहीं। ये रही, फुल टाइट हो गई है। और इस बोल्ट का टॉर्क है 50 न्यूटन मीटर 90 डिग्री। दोनों बोल्ट जो केम वाले हैं। ये हमने टूल लगा रखा था यहाँ पर, मैंने आपको बताया था टैपिट के। ये रहे दोनों निशान आगे सामने जहाँ पर हमने पहले आपको दिखाया था। तो ये होती है टाइमिंग। अभी क्या है, इसका एक राउंड घुमाएंगे हम। ये वाला बोल्ट, हाँ, इधर वाला टूल खोल करके इसको निकाल के एक राउंड इंजन को घुमाएंगे। एक राउंड घुमाने के बाद दोबारा टूल को इसी तरह फिट करेंगे। देखेंगे कि कहीं आउट तो नहीं है। एक बार टाइमिंग घुमाना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि टाइमिंग का मामला होता है, बार बार खुलता नहीं है। एक ही बार में क्लियर किया जाता है उसको। तो ये लगा दिया, लेकिन ये थोड़ा सा अभी बैठ नहीं रहा है पूरा।
तो इसको थोड़ा सा और घुमाना पड़ेगा। अब बैठ गया ये, अब पूरा बैठ गया। तो अब ये निशान भी आगे हैं सामने, दोनों बिंदी। अब इसको लगा दिया ऐसे। टाइमिंग हो गई कंप्लीट, एकदम बढ़िया टाइमिंग। इस हेड में प्रॉब्लम थी मिसिंग की, तो मिसिंग प्रॉब्लम थी तो इसलिए इसका हेड खोलना पड़ा था, तो इसका हेड का काम हुआ था। तो मैं इसकी हेड के बोल्ट की टॉर्क बता दूं आप लोगों को। हेड के बोल्ट की टॉर्क है इसकी 30 न्यूटन मीटर 90 मतलब 30 न्यूटन मीटर 90 एक बार, फिर 90 एक बार। अब यहाँ तक हम फिट कर लिए हैं इसको। ये रेल लगा रहे हैं, रेल इंजेक्टर। उसके बाद ये जहाँ पर मेरा ये हाथ है, यहाँ पर लगता है ऑयल सेपरेटर पाइप। एक जो डिब्बी सी लगी रहती है उसको बोलते हैं ऑयल सेपरेटर। तो अभी थोड़ी देर में ये सारी फिटिंग करेंगे हम। इधर भी ये रही, यहाँ पर लगती है एल्बो। और थर्मोस्टेट वाल लगता है यहाँ पर। इसकी थोड़ी सी क्या है नहीं, अच्छी तरह से रेगमाल से सफाई करनी पड़ेगी, क्योंकि थोड़ा सा रस्ट है यहाँ पर। और ये दोनों कैप हैं इसके, जो टाइमिंग वाले कैप होते हैं ये। तो टाइमिंग तो आपने देख ही लिया होगा सही से। तो अभी यह है वैक्यूम की पाइप जो बूस्टर में जाती है। तो इसकी रबड़ उसी में फंसी हुई, तो उसको निकाल करके सही से लगाते हैं इसको। फिटिंग अभी चल रही है, अभी आपको थोड़ी देर में कंप्लीट फिटिंग करके दिखाते हैं। यह है इधर टाइमिंग साइड भी। कुछ 30 नंबर के बोल्ट होते हैं, कुछ 16 नंबर के। 30 नंबर स्टार के बोल्ट होते हैं, कुछ 16 नंबर के बोल्ट होते हैं। और ये रही इसके, यहाँ पर ये सब कुछ खोलना पड़ता है। और ये क्रैंक पुली का टॉर्क है 150 न्यूटन मीटर 180 डिग्री। क्रैंक पुली का टॉर्क 150 न्यूटन मीटर 180 डिग्री। अब ये हो गई हमारी कंप्लीट फिटिंग हो गई है। बस एक बार इस पर थोड़ा सा नज़र मार रहे हैं कि कुछ रह तो नहीं गया है। ये जो कूलेंट है, अभी कूलेंट नहीं डाला है हमने। अभी स्टार्ट करने के लिए इसमें सिर्फ पानी डाला है। चल स्टार्ट कर। इसको उल्टा क्यों लगा दिया भाई? तो गाड़ी को कर दिए फाइनल स्टार्टअप। अब क्या है इसमें, पहले तो इसमें क्या है नहीं, एचएलओ में जो है एचएलए होते हैं वो सूखे हुए होते हैं, तो थोड़ी सी आवाज़ रहती है शुरू में। उसके बाद फिर सही हो जाती है। थोड़ा सा जैसे इंजन गर्म होगा, इंजन गर्म होते ही जैसे तेल पहुंच जाएगा पूरे सब जगहों पर, तो ये गाड़ी की आवाज़ एकदम पहले जैसे नई जैसे हो जाएगी। तो बस यही था हमारा हेड का काम इतना ही था। हेड का काम जो था वो दिखाया नहीं, किसी और वीडियो में दिखाएंगे। इसमें सिर्फ टाइमिंग का और थोड़ी सी फिटिंग का आपको दिखाएं। थैंक यू।